बात करते हैं 1 मिनट मेडिकल फैक्ट के बारे में। आपने देखा होगा कभी अचानक हिचकियाँ आती हैं तो लोग बाग सोचते हैं कि कोई याद कर रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। आइए इसके पीछे जानते हैं क्या कारण होता है। जो हमारा डायफ्राम होता है, जो फेफड़ों के नीचे होता है, नीचे वाला हिस्सा होता है, वो डोम शेप का होता है। जब सांस लेते हैं तो ऐसे फ्लैट साइज का हो जाता है। तो ये क्या होता है, हिचकी के टाइम पे सिकुड़ जाता है, जिसकी वजह से वो झटके लगाता है। जब झटके इसमें लगते हैं तो ये हमारी होती है वोकल कॉर्ड, इसमें से एक आवाज़ निकालती है हिक, तो इसकी वजह से हिचकियाँ लगती हैं। आपको एक जानकर आश्चर्यित होगा कि सबसे लंबी हिचकियाँ 68 साल तक चली थी। सोच सकते हो, 1922 से लेके 1990 तक रही थी। अगर आपको कभी भी हिचकियाँ वगैरह इस तरह से आती हैं तो आप हल्का हल्का पानी पिएं और कोशिश करें कि सो जाएं, जिससे कि हमारा डायफ्राम रिलैक्स हो जाए। ठीक है।